के आधार हैं वो सृष्टि के पालन करता और संहार करता देव है महादेव भोलेनाथ जैसा कि इनका नाम है स्वभाव से बहुत ही भोले हैं ये अपने भक्तों से अतिशीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं जो भी भक्त महादेव के मंत्रों का नियमित रूप से जप करता है उसके परिवार पर उसकी संतान पर कभी भी संकट नहीं आता उसका पुत्र तीव्र बुद्धि वाला हर क्षेत्र में तरक्की करने वाला बनता है अगर आप अपने पुत्र की उन्नति चाहते हैं तरक्की चाहते हैं तो महादेव के मंत्रों का नियमित रूप से जप करना प्रारंभ कर दीजिए आज हम आपको महादेव के एक ऐसे ही शक्तिशाली मंत्र के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका नियमित रूप से जप करने से आपके परिवार पर कभी कोई संकट नहीं आएगा आपके जीवन से समस्त बाधाओं का समस्त कठिनाइयों का अंत हो जाएगा भक्तों यदि आप महादेव की कृपा पाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखें एवं दिल से लाइक करें भक्तों बिना देर किए हुए आइए सुनते हैं महादेव के इस दिव्य चमत्कारी मंत्र को ओ महादेवाय नमः महा। ओ देवाय नमः ॐ महादेवाय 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 नमः महादेवाय नमः ॐ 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 महादेवाय नमः नमः ॐ महादेवाय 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 नमः महादेवाय नमः ॐ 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 ॐ महादेवाय नमः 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 ॐ ॐ महादेवाय नमः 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 ॐ යනම ඕමහදිවායනම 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 ඕමහදිවානම ඕමහදිවායනමහ ॐ महादेवाय नमः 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 ॐ महादेवाय ॐ महादेवाय नमः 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 य नमः ॐ महादेवाय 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 नमः